हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि आप किसी ऑडियो से बैकग्राउंड नॉइस कैसे हटा सकते हैं, कैसे रिमूव कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए कुछ टेक्निकल करें। दोस्तों, मैंने अपनी पिछली वीडियो में आपको बताया था कि आप किसी वीडियो से बैकग्राउंड नॉइस कैसे रिमूव कर सकते हैं, और मैं आज आपको बताऊंगा कि आप किसी ऑडियो से कैसे बैकग्राउंड नॉइस रिमूव कर सकते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हमें उसके लिए एक ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा। इस ऐप का नाम है नॉइस रिड्यूसर। यहाँ आपको इमेज बन के आ रही होगी। तो दोस्तों, सबसे पहले चलिए हम इस ऐप को डाउनलोड कर लें। और दोस्तों, अरे आपको जानना है कि आप किसी वीडियो से बैकग्राउंड नॉइस कैसे हटा सकते हैं, तो उस वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया, वो भी चेकआउट कर सकते हैं। तो दोस्तों, चलिए सबसे पहले हम एक ऐप डाउनलोड कर लें। दोस्तों, हम अपना नॉइस रिड्यूसर ऐप ओपन कर लेते हैं। ये हमारा ऐप ओपन हो रहा है। तो ये देखिए, यहाँ आपको सबसे पहले मिल जाएगी सैम्पल नॉइस फाइल। यहाँ पे प्ले नॉइसलेस, प्ले ओरिजिनल। प्ले ओरिजिनल मतलब जो ओरिजिनल ऑडियो आपकी या वीडियो रहेगी वो, और नॉइसलेस मतलब बैकग्राउंड नॉइस फ्री होने के बाद जो आपकी ऑडियो रहेगी। तो सबसे पहले हम यहाँ इंपोर्ट फाइल पे क्लिक कर लेंगे। तो यहाँ आपको ऑडियो पे क्लिक करना होगा, अरे आप ऑडियो कर रहे हैं, और वीडियो पे क्लिक करना होगा, अरे आप वीडियो कर रहे हैं। तो यहाँ मैं ऑडियो पे क्लिक कर लेता हूँ। तो यहाँ पे टैप हेयर टू एक्सप्लोर फाइल्स फ्रॉम फोन, इस पर आप क्लिक कर लीजिए। फिर आपके सामने ये आ जाएगा। जैसे मैं यहाँ ये ऑडियो पे क्लिक कर लेता हूँ, ये देखिए सब मेरी ऑडियो आ जाएंगी। फिर यहाँ आप पहले ऑप्शन या जो भी आपकी ऑडियो आपको चूज़ करनी है उस पर आप क्लिक कर लीजिए। जैसे मैं इस पर क्लिक कर लेता हूँ। तो ये देखिए हमारे स्प्लिटिंग ऑडियो, ये देखिए हमारी ऑडियो डी नॉइजिंग हो रही है। और दोस्तों, जब आप ये प्रोसेस कर रहे होंगे, ये ऐप बंद ना करिएगा, इस ऐप को ओपन रखिएगा। अरे आप बंद कर लेंगे, ये प्रोसेस फेल हो सकती है। ये देखिए हमारी प्रोसेसिंग फिनिश हो गई, ओके पे क्लिक कर लीजिए। अब दोस्तों ये देखिए यहाँ हमारी ओरिजिनल और नॉइजलेस, ये मैं आपको सुनाऊंगा नहीं क्योंकि अभी आपको ये सुनाई नहीं देगी। ओरिजिनल मतलब जो ओरिजिनल ऑडियो रहेगी, और नॉइजलेस मतलब जो बैकग्राउंड नॉइस फ्री होने के बाद जो हमारी ऑडियो बनी है। फिर आप यहाँ इस पर सेव एज पे क्लिक कर लीजिए। तो यहाँ आपको चूज़ फॉर्मेट टू सेव ऑडियो, यहाँ आपको 3 ऑप्शन मिल जाएंगे, वेव, एक, MP3। आप ये MP3 पे क्लिक कर लीजिए। तो ये देखिए हमारी कन्वर्टिंग टू MP3 हो रहा है, मर्जिंग ऑडियो एंड सेविंग। ये देखिए हमारी यहाँ सेव हो जाएगी और ओके पे। तो दोस्तों, ऐसे आप अपनी ऑडियो को बैकग्राउंड नॉइस फ्री बना सकते हैं। तो दोस्तों, देखा आपने कि आप कितनी आसानी से अपनी ऑडियो को बैकग्राउंड नॉइस फ्री बना सकते हैं। उम्मीद है आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।